गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वंस अगेन ऑलरेडी लास्ट क्लास में हम लोग पढ़े थे लाइट प्रोसेसेस एंड डिफरेंट लाइट प्रोसेसेस लाइक न्यूट्रिशन एंड इट्स टाइप्स। इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन व्हिच टेक्स प्लेस जनरली इन ग्रीन प्लांट्स। ठीक है, तो आज हम लोग ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन इन ग्रीन प्लांट्स पढ़ेंगे द प्रोसेसेस। एज यू नो इन ग्रीन प्लांट्स द प्रोसेस ऑफ फूड मेकिंग इज नोन एज फोटोसिंथेसिस एंड दिस फोटोसिंथेसिस इज मेड अप ऑफ टू वर्ड्स। फोटो फोटो मीन्स लाइट एंड सिंथेसिस सिंथेसिस मीन्स टू मेक और सिंथेसाइज सिंथेसिस टू मेक और सिंथेसाइज। सो द प्रोसेस ऑफ मेकिंग फूड बाय द ग्रीन प्लांट्स इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट is known as photosynthesis. Here, photosynthesis, the process of food making by the green plants. The process of food making by the green plants. This is known as photosynthesis. And first of all, what are the raw materials for photosynthesis? As you know, many raw materials, many inorganic substances are needed for photosynthesis. And you know that these raw materials are first, raw materials for photosynthesis are, first raw material is CO2. Carbon dioxide. Second raw material is water and minerals. Third raw material is chlorophyll, which is a green pigment. And fourth raw material is sunlight. So, for the process of photosynthesis, photo means light, synthesis to make or synthesize. So, by the green plants to synthesize their food, there is need of four raw materials. First raw material is carbon dioxide. Second raw material is water and minerals. Third raw material is chlorophyll, which is a green colored pigment. And fourth raw material is sunlight. And now how these raw materials are obtained by the leaf of the plant? As you know, autotrophic nutrition takes place in green plants. It means the green parts of plants are responsible for photosynthesize their food, and the green parts of plants are leaves and the green young stem. If the stem is old, it becomes brown in color. जब stem पुराना होता है, old हो जाता है, तब वो brown color का होता है, तब उसमें photosynthesis नहीं होगा. लेकिन जितने भी young plants हैं, herbs हैं, उनमें स्टेम ग्रीन होता है एंड दैट ग्रीन स्टेम आल्सो कंटेन्स क्लोरोफिल एंड दैट्स व्हाई दिस क्लोरोफिल इज हेल्पफुल इन द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। नाउ रॉ मटेरियल्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, ऑलरेडी अभी बताया कि देयर आर फोर रॉ मटेरियल्स नीडेड फॉर फोटोसिंथेसिस। फर्स्ट इज कार्बन डाइऑक्साइड, सेकेंड इज वॉटर एंड मिनरल्स, थर्ड इज chlorophyll, fourth is sunlight. So first raw material, that is carbon dioxide CO2. As you know, the leaves of the plants or the green parts of the plants have a small opening, and these openings are known as stomata, and through the stomata there is gaseous exchange takes place. It means when in the guard cells they are turgid, in case of turgid guard cells there is release and entry of gases takes place. Release of oxygen in daytime and entry of oxygen at night, same as release of carbon dioxide at night and entry of carbon dioxide in daytime. जैसे ही stomata open होता है, इस stomata के open stomata के through carbon dioxide जो हमारे environment में present है, वह carbon dioxide plants के leaf में इस stomata के through enter कर जाता है। तो यहाँ हम लोग दो structure draw किए हैं, leaf और उसके साथ
ओपन एंड क्लोज्ड स्टोमाटा, यह ओपन स्टोमाटा है, यह क्लोज्ड स्टोमाटा है. स्टोमाटा इज एक्चुअली द पोर ओपनिंग, ठीक है. स्टोमाटा इज नॉट एनी सेल ऑर्गेनेल, इट इज ओनली द ओपनिंग विच इज गार्डेड बाई, विच इज कंट्रोल्ड बाई, इट्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग इज कंट्रोल्ड बाई गार्ड सेल्स. So, in case of open stomata, there is entry of carbon dioxide takes place, and in case of closed stomata, there is no entry and exit of substances takes place. Already हम लोग पढ़ चुके हैं कि stomata is responsible for gaseous exchange. That's why here this stomata is responsible for entry of carbon dioxide from the atmosphere. This is our atmosphere. And from atmosphere, the carbon dioxide get entered inside the stomata. And in daytime, this carbon dioxide is taken by the stomata. So, first raw material for photosynthesis is taken by the plants from the stomata. Stomata ke dwara, stomata ke through, woh jo hai, first raw material, that is carbon dioxide, is taken from the nature, taken from the atmosphere. Okay? So now, the second raw material, that is water and minerals. As you know, first raw material, carbon dioxide, is already taken by the plants through their stomata. Now, the second raw material, that is water and minerals. Water and minerals taken by plants through their root hairs. As you know, root hairs are spread over the soil surface. These are the soil surface, and in between the soil surface, there are capillary water which is present in between the soil surfaces. So, capillary water is present in between the soil surfaces, and this capillary water is absorbed by root hair cells by the process of diffusion. Diffusion means, diffusion is the process by which the water moves from higher concentration to the lower concentration. यानी जहां ज्यादा पानी है वहां से जहां कम है lower concentration की ओर move करना, this is called diffusion. So by the process of diffusion, this capillary water जो soil particles के बीच में present है, वह water कहां चला जाता है? Root hairs में चला जाता है. और root hairs के जो cell हैं, उनसे वह water pass होते हुए by the process of osmosis, this water goes into the vascular bundle, where vascular bundle means the bundle of xylem and phloem, which is responsible for transportation of substances in the plants. Already 9 में पढ़े थे. Transportation, circulation of substances takes place inside plants through the vascular bundle, and this vascular bundle is a bundle of xylem and phloem, and this xylem tissue is responsible to carry water from root to leaf. So when root hairs absorb capillary water, this capillary water passes from root hair cells and goes to the vascular bundle where xylem is present, and this xylem, the xylem vessels, as you know, the part of xylem, component of xylem is xylem vessels, and this xylem vessel move the water to the leaf. इस तरह से यह जो water and minerals है, minerals are get dissolved inside the water, पानी में घुला रहता है, और उसी घुले हुए अवस्था में solution के form में वह जब xylem तक पहुंचता है, तब xylem जो roots में present है, यह xylem tissue water and minerals को gravitational pull के against ऊपर की ओर leaf तक पहुंचाता है, ठीक है? हम जानते हैं कि earth के gravitation के कारण कोई भी चीज हमेशा ही नीचे की ओर पुल होती है, नीचे की ओर खींचती है, लेकिन वाटर जो है वह ग्रेविटेशनल पुल के अगेंस्ट ऊपर की ओर मूव करता है ड्यू टू डिफरेंट फैक्टर्स, एंड दिस अपवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर अगेंस्ट ग्रेविटेशनल पुल इज नोन एज एसेंट ऑफ सैप. सो थ्रू एसेंट ऑफ सैप द जाइलम वेसल्स कैरी
वॉटर फ्रॉम रूट टू लीफ, और इस तरह से ये जो लीफ है उसे दूसरा रॉ मटेरियल दैट इज वॉटर एंड मिनरल्स भी अवेलेबल हो जाता है. तो पहला रॉ मटेरियल किसके थ्रू मिला? थ्रू द स्टोमाटा. विद द हेल्प ऑफ स्टोमाटा प्लांट्स गेट फर्स्ट रॉ मटेरियल दैट इज CO2. सेकेंड रॉ मटेरियल इज ऑब्टेन्ड बाय लीव्स विद द हेल्प ऑफ रूट्स. ठीक है, सो रूट्स आर रेस्पॉन्सिबल टू कैरी वॉटर एंड मिनरल्स. द जाइलम टीसू इज रेस्पॉन्सिबल टू कैरी वॉटर एंड मिनरल्स फ्रॉम रूट टू लीव बाय द एसेंट ऑफ सैप. इट मीन्स द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर अगेंस्ट ग्रेविटेशनल पुल, दिस इज कॉल्ड एसेंट ऑफ सैप. तो इस तरह से ये दो रॉ मटेरियल्स जो है वह प्लांट्स को अवेलेबल हो जाता है. स्टूडेंट्स, नोट्स के लिए टेंशन नहीं लेना है, मेरे लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मेरे इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे. पहले सुनकर देखकर समझो, नोट्स सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा. नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स आवर थर्ड रॉ मटेरियल फॉर फोटोसिंथेसिस. एज यू नो, फर्स्ट रॉ मटेरियल इज कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्टेन्ड फ्रॉम stomata through the atmosphere. Second is water and minerals. With the help of root and root hairs, water and minerals absorb from soil particles. In between the soil particles, water and minerals are present, and these water and minerals are absorbed by root and root hairs, and through the xylem tissues they are reached to the leaves. Now the third raw material is chlorophyll. Actually there are many types of chlorophyll present in the plants, but the most important is chlorophyll A and chlorophyll B. And this chlorophyll is the green pigment present in plastids of the cell. Already hum log standard 8 mein bhi padhe the, 9 mein bhi padhe the. Plastid is present only and only in the plant cell. Plastid is the cell organelle which is absent in the animal cell. And inside this plastids, there are chlorophyll present. This chlorophyll A and B is present in the plastids, and it is responsible to absorb solar energy. So here the structure of plastids, in this structure there is hexagonal structures present, and this each hexagonal structure is known as thylakoid. But there is stake, uska pura bundle, us thylakoid ke bundle ko hum kehte hain granum. और इस इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है, विस्कस फ्लूइड, उसे हम कहते हैं स्ट्रोमा. ठीक है, तो हमारे प्लास्टिड्स में दो स्ट्रक्चर सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में हम आगे भी इसकी चर्चा करेंगे, ग्रैनम एंड स्ट्रोमा. जो क्लोरोफिल है वह हमारे ग्रैनम में प्रेजेंट होता है. ठीक है, इन द ग्रैनम क्लोरोफिल इज प्रेजेंट. एंड सो the photosynthesis, main part of photosynthesis takes place inside the granum. So here with the help of plastids, plants get the green leaves, green parts of the plants get their third raw material, that is chlorophyll. Now we move towards our fourth raw material, that is sunlight. Now our fourth raw material, as you know, there is four raw materials needed for photosynthesis. First is carbon dioxide, second is water and minerals, third is chlorophyll, fourth is sunlight. And this sunlight is obtained from sun in daytime. As you know, sun is the ultimate source of energy, and this sun provides solar energy, sunlight. And this sunlight is absorbed by chlorophyll. This chlorophyll present in the plastids, they are responsible, chlorophyll A and B, they are responsible to absorb the sunlight. That's all. In this way, plants get their all four raw materials, carbon dioxide, water, chlorophyll and sunlight. And when all these raw materials are obtained by green parts of plants, leaves of the plant, then the photosynthesis process starts. As you know, the process of food making in plants is known as photosynthesis. And we have already read the raw materials needed for photosynthesis,
There are four raw materials: carbon dioxide, water and minerals, sunlight and chlorophyll. Sunlight present in the nature, taken from the sun. Chlorophyll present in the plastics. Carbon dioxide taken from atmosphere through stomata, and water and minerals taken from soil particles with the help of root and root hairs, which absorb water and minerals, and through xylem tissue this water and minerals reaches to the leaf. इस तरह से चारों रॉ मटेरियल अब फोटोसिंथेसिस के लिए लीफ के पास पहुंच गया. अब क्या करेंगे? सारा रॉ मटेरियल जब उसके पास है तो अब वह क्या करेगा? प्रोसेस ऑफ फूड मेकिंग, अब उस भोजन को बनाएगा. जैसे हम लोग किचन में जाते हैं, चावल दाल नमक सब कुछ जमा कर लेते हैं और उसके बाद खाना बनाना शुरू करते हैं, उसी तरह से सारा रॉ मटेरियल लीफ के पास पहुंचने के बाद अब वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करेगा. तो यह जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है, इसमें यह 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कंबाइंड विद 12 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट इन ग्रीन लीव्स एंड फॉर्म ग्लूकोज विच इज द मेन प्रोडक्ट एंड 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन एंड 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर ऑल्सो रिलीज इन द फॉर्म ऑफ बाई प्रोडक्ट. बाई प्रोडक्ट मीन्स वेस्ट प्रोडक्ट, जो बेकार है प्लांट्स के लिए, वह उसको यूटिलाइज नहीं करता. और थ्रू स्टोमाटा इस वेस्ट प्रोडक्ट को, बाई प्रोडक्ट को, प्लांट्स का जो लीफ है वह रिलीज आउट कर देता है. यही वजह है कि आफ्टर फोटोसिंथेसिस द ऑक्सीजन इज रिलीज्ड एंड दिस ऑक्सीजन इज रिलीज्ड आउट थ्रू स्टोमाटा इन डे टाइम. और यही कारण है कि प्लांट्स दिन में ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं. यह फोटोसिंथेसिस के द्वारा ऑक्सीजन जो है वह बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑब्टेंड होता है. तो यहाँ हम क्या लिखे, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर विच इज द रिएक्टेड ऑफ ए केमिकल रिएक्शन एंड प्रोडक्ट इज ग्लूकोज. ग्लूकोज इज द सिंपल फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट. व्हेन 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कंबाइंड विद 12 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर देन 1 मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज इज formed, which is a simple form of carbohydrate, and this glucose is the reserved food in the form of starch in the plant's body. Plant's body में यही starch के रूप में जमा रहता है. तो उसको हम जहां 6 carbon dioxide combined हुआ तो formation किसका करेगा? एक glucose molecules का, जिसका formula होता है C6H12O6. यहाँ एक बात ध्यान देने की है, कई बुक्स में यहाँ 12H2O की जगह 6H2O मिलता है, वह बिल्कुल गलत है. हमेशा ही 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड 12 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर के साथ कंबाइंड करके 1 मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज 6 मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन एंड 6 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर का फॉर्मेशन करता है, जिसमें से ऑक्सीजन और वाटर जो है वह बाई प्रोडक्ट है, यानी प्लांट्स के लिए वो वेस्ट प्रोडक्ट है. उसको प्लांट्स जो है अपने बॉडी के बाहर रिलीज आउट कर देते हैं थ्रू स्टोमाटा. एंड यह जो ग्लूकोज है यह मेन प्रोडक्ट है, प्लांट्स के बॉडी में सारे बॉडी पार्ट्स में यह सर्कुलेट करता है इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. तो यह जो फूड है, रिजर्व फूड है, ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट, वही उसका कॉम्प्लेक्स फॉर्म है स्टार्च, जो प्लांट्स बॉडी में रिजर्व रहता है. अब यह फोटोसिंथेसिस प्रोसेस ऑलरेडी हम लोग पढ़े, रॉ मटेरियल्स गेट अवेलेबल टू द लीव्स एंड दैट्स व्हाई लीव्स परफॉर्म फोटोसिंथेसिस. दैट इज द फंक्शन ऑफ द प्रोसेस ऑफ मेकिंग फूड इज फोटोसिंथेसिस. एंड ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस देयर आर टू टाइप्स ऑफ रिएक्शंस टेक्स प्लेस इनसाइड द लीव्स. फर्स्ट इज नोन एज लाइट रिएक्शन, और वी कैन से दैट लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन. सेकेंड इज डार्क रिएक्शन, और वी कैन से दैट लाइट इनडिपेंडेंट रिएक्शन. जैसा नाम से पता चल रहा है, पहला है लाइट रिएक्शन, इट मीन्स इट टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ लाइट. लाइट यानी कि सनलाइट. यह जो लाइट रिएक्शन है वह सनलाइट के प्रेजेंस में होगा. यह जो डार्क रिएक्शन है इसमें कोई सनलाइट की जरूरत नहीं होती. दूसरा, यह जो लाइट रिएक्शन है लाइट के प्रेजेंस में होगा. तो लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम, सनलाइट के एब्जॉर्प्शन का काम कौन करता है? क्लोरोफिल. तो जहां क्लोरोफिल होगा वहीं लाइट रिएक्शन होगा. सो द लाइट रिएक्शन टेक्स प्लेस इनसाइड ग्रैनम ऑफ
प्लास्टिड्स। अभी थोड़ी देर पहले तो स्ट्रक्चर ऑफ प्लास्टिड्स बताए थे जिसमें ग्रैनम और स्ट्रोमा था। तो ग्रैनम में चूंकि क्लोरोफिल प्रेजेंट है, क्लोरोफिल ए एंड बी, इसीलिए यह लाइट रिएक्शन कहाँ होगा? ग्रैनम में होगा। नेक्स्ट, लाइट रिएक्शन में होता क्या है? इन लाइट रिएक्शन फोटोलिसिस ऑफ वाटर टेक्स प्लेस। ऑलरेडी यहाँ देख चुके हैं कि 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कंबाइंड विद 12 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर। तो यह जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो उस ग्रैनम में क्लोरोफिल के प्रेजेंस में टूट जाता है और वह टूट कर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करता है। इसी को हम कहते हैं फोटोलिसिस ऑफ वाटर। फोटो मीन्स लाइट एंड लिसिस, लाइसिस मीन्स ब्रेक डाउन। सो व्हेन इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट ब्रेक डाउन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स टेक्स प्लेस सो दैट देयर इज फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स टेक्स प्लेस। दिस इज नोन एज फोटोलिसिस ऑफ वाटर। 10 क्लास में प्रायः 1 मार्क्स क्वेश्चन में ये पूछा जाता है व्हाट डू यू मीन बाय फोटोलिसिस ऑफ वाटर और व्हाट डू यू मीन बाय फोटोलिसिस। इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट ब्रेक डाउन ऑफ वाटर इज नोन एज फोटोलिसिस ऑफ वाटर। तो यह जो फोटोलिसिस ऑफ वाटर होगा वह किस में होगा? लाइट रिएक्शन में होगा, क्योंकि फोटोलिसिस के लिए, लाइट के प्रेजेंस में टूटने के लिए सनलाइट की जरूरत होती है, इसलिए यह फोटोलिसिस ऑफ वाटर लाइट रिएक्शन के फलस्वरूप होगा। उसके बाद आते हैं डार्क रिएक्शन में। जैसे ही यह फोटोलिसिस हो गया ये सारा काम डे टाइम में होगा जब सनलाइट अवेलेबल होगा। अब नाइट में या जब सनलाइट के एब्सेंस में देयर इज डार्क रिएक्शंस टेक्स प्लेस, इट मींस देयर इज नो नीड ऑफ सनलाइट। सनलाइट की कोई जरूरत डार्क रिएक्शंस के लिए नहीं होती। नो नीड ऑफ सनलाइट टू टेक प्लेस फॉर डार्क रिएक्शन। नेक्स्ट, यह डार्क रिएक्शन कहाँ होगा? लाइट रिएक्शन तो ग्रैनम में हो रहा था क्योंकि वहां क्लोरोफिल प्रेजेंट था, उसको क्लोरोफिल की जरूरत थी सनलाइट को एब्जॉर्ब करने के लिए। यह डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में होगा। स्ट्रोमा कहाँ था? प्लास्टिड्स के अंदर जो विस्कस फ्लूइड होता है, जो लिक्विड भरा रहता है, उसे ही हम कहते हैं स्ट्रोमा। तो उस स्ट्रोमा में यह डार्क रिएक्शन होगा। उसके बाद डार्क रिएक्शन में क्या होगा? यहाँ फोटोलिसिस ऑफ वाटर लाइट रिएक्शन में हो चुका है, यानी वाटर टूट कर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन दे चुका है। हम जानते हैं कि ऑलरेडी इस ग्लूकोज मॉलिक्यूल में 3 तरह के एलिमेंट्स हैं, ठीक है? एटम्स ऑफ 3 टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स प्रेजेंट, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल में कार्बन के 6 एटम और हाइड्रोजन के 12 एटम, ऑक्सीजन के 6 एटम्स प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ डार्क रिएक्शन में फॉर्मेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट, फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स होता है। यह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो फोटोलिसिस के फलस्वरूप बना है वह जाकर के कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंबाइंड हो जाता है और वैसे स्थिति में ग्लूकोज मॉलिक्यूल C6H12O6 का फॉर्मेशन होता है। एंड ग्रुप ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स मेनी मोनोमर्स कंबाइंड टूगेदर टू फॉर्म द कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च। तो इस तरह से प्लांट्स में यह फूड मेकिंग प्रोसेस कंप्लीट होता है, यानी कि किसके द्वारा? लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन के द्वारा। ये प्राय लाइट और डार्क रिएक्शन का डिफरेंसेस 3 मार्क्स क्वेश्चंस में आता है, इसलिए यहाँ हम डिफरेंस के फॉर्म में इसको लिख दिए हैं, ठीक है? तो फिर से रिपीट कर लेते हैं। लाइट रिएक्शन टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ लाइट, डार्क रिएक्शन देयर इज नो नीड ऑफ लाइट, लाइट की कोई जरूरत ही नहीं है, रहे तो नहीं रहे तो उसको यूटिलाइज नहीं करना है। दूसरा है टेक्स प्लेस लाइट रिएक्शन ऑलवेज टेक्स प्लेस इन ग्रैनम। लाइट रिएक्शन हमेशा कहाँ होगा? ग्रैनम में होगा। डार्क रिएक्शन हमेशा कहाँ होगा? स्ट्रोमा में होगा। यह ग्रैनम एंड स्ट्रोमा आर द पार्ट्स ऑफ प्लास्टिड्स। प्लांट्स के प्लास्टिड्स में यह ग्रैनम और स्ट्रोमा होते हैं। उसके बाद लाइट रिएक्शन में क्या होगा? फोटोलिसिस ऑफ वाटर, यह जो वाटर मॉलिक्यूल्स है यह हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में ब्रेक कर जाएगा। और डार्क रिएक्शन में क्या होगा? वह ब्रेक जो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स है वह जाकर कार्बन के साथ कंबाइंड होकर के कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज का फॉर्मेशन करेगा। इट मीन्स C6H12O6 वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल इज फॉर्म्ड बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड विद 12 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर। इस तरह से यह फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कंप्लीट होता है और आफ्टर फोटोसिंथेसिस इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च
फूड इज रिजर्व इन द प्लांट बॉडी, प्लांट बॉडी में फूड स्टार्च के रूप में रिजर्व रहता है। इस तरह से ये न्यूट्रिशन कंप्लीट होता है इन केस ऑफ प्लांट्स। प्लांट्स में न्यूट्रिशन जो है फोटोसिंथेसिस के द्वारा यह कंप्लीट होता है। यहां तक ऑलरेडी हम न्यूट्रिशन इन प्लांट्स में ही पढ़े। अब ये जितना भी नोट्स है जो मैंने पढ़ाया वह सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आपको कुछ भी नोट्स करने की जरूरत नहीं है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से नोट्स ले सकते हैं और उससे बेनिफिट भी ले सकते हैं। थैंक यू।